हाँ तो भाई, क्या हाल है आप सभी के? अच्छे हैं सभी? चलिए, चैप्टर नंबर 40 मानव के प्रमुख एवं सामान्य रोग। ठीक है भाई। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है कि सिलेबस अपना आ चुका है और कई बच्चों को क्या है, बहुत दिक्कत आ रही कि सर सिलेबस समझ में नहीं आ रहा है ना। तो कोई बात नहीं है, आज शाम को एक वीडियो अपलोड होगी जिसमें केवल हम सिलेबस के बारे में ही बात करेंगे। ठीक है, अभी मैं उसको इसलिए नहीं डाल रहा हूं क्योंकि आप फिर उसी पर ध्यान देंगे ना। तो पहले मॉर्निंग की इस वीडियो में हम अपने इस चैप्टर को देखेंगे और आज ही इवनिंग को दूसरी वीडियो भी अपलोड होगी जिसमें हम अपने सिलेबस के बारे में पूरा एक्सप्लेनेशन करेंगे। ठीक है, हर टॉपिक यहाँ पे लिखेंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा भी कि ये टॉपिक अलग हुआ, ये हुआ ना, बिल्कुल इसी प्रकार। समझ रहे आप मेरी बात को? हाँ, चलिए तो फिलहाल इसी को समझते हैं हम। तो इस क्रम में हमने कल जीवाणु जनित डिजीज के बारे में हमारी बात चल रही थी, उसी क्रम में आज जो हम नेक्स्ट डिजीज करने वाले हैं वो है अतिसार, जिसको प्रवाहिका और इंग्लिश में डायरिया बोला जाता है। ठीक है भाई, नेक्स्ट जो डिजीज है हमारे सामने वो है अतिसार, जिसको डायरिया या प्रवाहिका बोला जाता है। देखते हैं इसके बारे में क्या चीज है। तो वही भाई, सबसे पहले हम बात करेंगे रोगजनक के बारे में। ठीक है, तो इसका जो रोगजनक है वो है साइजेला। कौन है? साइजेला। ठीक है, प्रभावित अंग, इससे प्रभावित अंग है भाई आंत्र। लक्षण की हम बात करें तो इसके लक्षण जैसे शरीर का निर्जलीकरण हो जाता है। नेक्स्ट, उल्टियां, बेचैनी व कमजोरी। नेक्स्ट, दस्त के साथ म्यूकस व रक्त का आना। बचाव की यदि हम बात करें तो इसका बचाव लगभग सभी का वही होता है ना, जैसे पानी को उबालकर छानकर पीना चाहिए। नेक्स्ट, मल व बलगम को दबा देना चाहिए। खुला हुआ भोजन नहीं खाना चाहिए। तो देखिए भाई,
ये जो डिजीज है जिसको हम डायरिया बोलते हैं, बहुत ही एक सिंपल सी डिजीज है। हमें क्या पढ़ना है कि जो डायरिया को हम देसी भाषा में ना दस्त लगना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? दस्त लगना। ठीक है, तो इसका जो रोगजनक है वो है साइजेला जीवाणु। कौन सा जीवाणु? साइजेला जीवाणु। अच्छा, इससे जो प्रभावित अंग है वो है आंत्र। कौन है भाई? आंत्र। आंत्र प्रभावित होती है इससे ना। तो इसमें लक्षण क्या है कि दस्त जब लग जाते हैं तो हमारे जो विद्युत अपघट्य है, इलेक्ट्रोलाइट्स है, मतलब जो मिनरल्स हैं और जो वाटर है वो ज़्यादा हमारे शरीर से बाहर निकल जाता है और हमारे अंदर डिहाइड्रेशन यानी कि निर्जलीकरण की घटना हो जाती है। ये जो डिहाइड्रेशन होना है ना, ये बहुत ही खतरनाक होता है। डिहाइड्रेशन का मतलब है कि आपकी बॉडी से जो वाटर है वो बाहर पास आउट हो रहा है, जिससे हमारी मृत्यु तक भी हो जाती है। ठीक है, आपने सुना भी होगा कि कुछ व्यक्तियों के दस्त लग जाने से ही मृत्यु हो जाती है ना। रीजन? क्योंकि जो मिनरल्स हैं और वाटर है वो अधिक मात्रा में बॉडी से बाहर निकल जाता है। ठीक है, तो ऐसे समय में हमें क्या है, ज़्यादातर लिक्विड पदार्थों का ही सेवन करना चाहिए ताकि जो पानी की पूर्ति है वो लगातार बनी रहे। ठीक है, हाँ। तो इसके लक्षण में डिहाइड्रेशन हो जाएगा, उल्टियाँ होंगी लेकिन कम होती हैं, बेचैनी रहती है, कमजोरी आती है। दस्त के साथ कई बार श्लेष्मा और रक्त भी बाहर निकलने लगता है ना। तो इसके लक्षण है, बचाव की बात करें तो एक तो हमें पानी को उबालकर छानकर पीना चाहिए, है ना। इसके द्वारा रोगी द्वारा त्यागे गए बल और मलगम को दबा देना चाहिए। खुला हुआ भोजन नहीं रखना चाहिए और ना ही उसे खाना चाहिए। मतलब जो भोजन खुला हुआ, अरे हम तो खुला हुआ ही खाते हैं, पर एक प्रिकॉशन है, केवल ये सावधानी है ना। तो ये डिजीज है हमारी डायरिया डिजीज। ठीक है भाई, तो बहुत ही सिंपल है, कोई ज़्यादा खास इसमें बात नहीं है ना। इसका रोगजनक और प्रभावित अंग हमको मोस्टली देखना है। इसके बाद नेक्स्ट जो डिजीज है वो है मेनिनजाइटिस, जिसको मस्तिष्क आवरण शोथ भी बोलते हैं। मेनिनजाइटिस, अच्छा मैं आपको पढ़ा चुका हूं तंत्रिका तंत्र में, नर्वस सिस्टम में मैंने आपको मेनिंजिस लेयर बताई थी, नहीं बताई थी? मेनिंजिस लेयर, डोरामीटर्स, अरेक्नोमीटर, पियामीटर वाली, है ना। तो मस्तिष्क का जो आवरण होता है, मस्तिष्क के ऊपर जो आवरण होता है, 3 लेयरों का जो आवरण है उसे हम मेनिंजिस बोलते हैं। और यदि इसमें इन्फ्लामेशन हो जाए तो हम उसे मेनिंजाइटिस बोलते हैं। ठीक है, तो देखते हैं ये मेनिंजाइटिस क्या है। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके हम रोगजनक की। तो इसका जो रोगजनक है, तो बात करें इसके रोगजनक की, तो इसका जो रोगजनक होता है वो होता है निस्सेरिया मेनिनजाइटिडिस। ठीक है भाई, ये इसका रोगजनक है, निस्सेरिया मेनिनजाइटिडिस। प्रभावित अंग की हम बात करें, प्रभावित अंग, तो इससे जो प्रभावित अंग है वो है मस्तिष्क व मेरुरज्जु। ठीक है, रोग का जो प्रसार होता है खांसने छींकने से निकली द्रव बूंदें
लक्षण की यदि हम बात करें तो इसके लक्षण वही है, सिर दर्द, उल्टी, बेचैनी, बुखार व कमजोरी। ठीक है। और बचाव की यदि हम बात करें तो भैया इसका बचाव भी सेम है जो हम अब तक पढ़ते आए हैं, सेम बचाव है, वही है, लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। सेम बचाव की मैं बात करूं, जैसे वही अपने पानी है या इसके रोगी द्वारा उपयोग में लिए गए वस्त्र हैं, उन्हें हमें सुखाना चाहिए, है ना, पानी को उबाल कर छान कर पीना चाहिए, इसके द्वारा त्यागा गया मल और बलगम उसको दबा कर रखना चाहिए ना, वही बचाव है भाई इसके। तो देखिए मेनिंजाइटिस, देखो मेनिंजाइटिस क्या है, जो हमारा मस्तिष्क है, इस मस्तिष्क के ऊपर एक लेयर होती है और उस लेयर को बोलते हैं मेनिंजिस लेयर। मेनिंजिस लेयर मैंने आपको बताई थी, पायामेटर, डूरामेटर और अरेक्नोइडमेटर, वही मृदुतानिका जालतानिका वाली, दृढ़तानिका, मृदुतानिका, जालतानिका, है ना, ये 3 लेयर होती हैं। यदि इन तीनों लेयर में कोई इन्फ्लामेशन हो जाए, संक्रमण हो जाए, तो हम उस डिजीज को मेनिंजाइटिस नाम देते हैं। यह डिजीज एक जीवाणु के द्वारा होती है जिसका नाम है निस्सेरिया मेनिंजाइटिडिस। क्लियर। इससे जो प्रभावित अंग होते हैं इसमें मस्तिष्क और मेरुरज्जु होते हैं, क्योंकि यह जो लेयर होती है वो मस्तिष्क और मेरुरज्जु दोनों के ही ऊपर पाई जाती है। बाकी ये नॉर्मल है, आप समझ सकते हैं इनको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है भाई, चलिए, तो ये हो गया आपके कंप्लीट है। थोड़ा पढ़ना है भाई इसमें आपको ना, खुद को थोड़ी मेहनत करनी है। अब इसमें कोई ऐसी समझाने वाली बात तो है नहीं। नेक्स्ट है शोजाक, जिसको इंग्लिश में गोनेरिया डिजीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गोनेरिया। तो इसका भाई वही रोगजनक, इसका जो रोगजनक है वो है निस्सेरी गोनेरियाई। क्या है? निस्सेरी गोनेरियाई। प्रभावित अंग, इससे जो प्रभावित अंग है वो है जननांग व मूत्रमार्ग, या जननांग में ही हम इसको ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, अलग से भी आप लिख सकते हैं। रोग का जो प्रसार होता है वो कैसे हो सकता है? रोगी के साथ संभोग करने से। लक्षण की यदि हम बात करें तो इसके जो लक्षण होते हैं वो होते हैं मूत्र मार्ग में जलन होना, महिलाओं में यूरेथ्राइटिस व माहवारी का अनियमित हो जाना। बचाव की यदि हम बात करें तो इसका बचाव है रोगी के साथ यौन संबंध
स्थापित नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये नेक्स्ट डिजीज है जिसको हम सुजाक या गोनेरिया बोल के चलते। ठीक है, तो देखिए तो बहुत ही नॉर्मल है सुजाक। जो सुजाक है यह एक जननांग संबंधी रोग है। ठीक है, तो मैं इसके बारे में बात करें तो इसका रोगजनक, इसका जो रोगजनक है वो है निस्सेरी गोनेरियाई। कौन है? निस्सेरी गोनेरियाई। इससे जो प्रभावित अंग है, मतलब इस डिजीज में जो अंग प्रभावित होते हैं वो हमारे जननांग और मूत्र मार्ग प्रभावित होते हैं। और यह जो डिजीज है वो महिलाओं में पाई जाती है। ठीक है, रोग का जो प्रसार होता है वो रोगी के साथ संभोग करने से होता है ना, मैथुन क्रिया करने से होता है उसके साथ। लक्षण कि मूत्र मार्ग में जलन होती है मूत्र त्यागते समय, और महिलाएं जो होती हैं उनमें यूरेथ्राइटिस। देखो टिस शब्द जहां पर लग जाए, टिस समझ लेना इन्फ्लामेशन यानी कि संक्रमण, सूजन उत्पन्न होना। और यूरेथ्रा किसको बोलते हैं? मूत्र मार्ग को। तो महिलाओं के मूत्र मार्ग में सूजन आ जाती है, इन्फ्लामेशन यानी कि संक्रमण हो जाता है, जिस डिजीज को हम यूरेथ्राइटिस बोल के चलते हैं। और मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो होता है वो भी इर्रेगुलर हो जाता है। ठीक है, तो ये लक्षण है भाई सुजाक डिजीज के। बचाव, यौन संबंध करने से बचना चाहिए रोगी के साथ। ठीक है, तो ये थी हमारी नेक्स्ट डिजीज जिसको हम सुजाक या गोनेरिया बोल के चलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है हैजा, जिसको विसूचिका या इंग्लिश में कॉलेरा बोल के चलते हैं। ठीक है भाई, हैजा का आपने नाम खूब सुना है, तो देखते हैं इसके बारे में। रोगजनक है भाई विब्रियो कॉलेरी जीवाणु, विब्रियो कॉलेरी है ना। रोग प्रसार जल द्वारा। लक्षण की यदि हम बात करें तो लक्षण में सिर दर्द, बेचैनी, उल्टियां। ठीक है भाई, सिर दर्द, बेचैनी और उल्टियां, और शरीर का निर्जलीकरण भी इसमें हो जाता है। बचाव वही है भाई, बचाव वही है जो हम पढ़ते आए हैं, है ना। मतलब इसमें वही बासा भोजन वगैरह नहीं करना चाहिए ना, और अपने को पानी को उबालकर छान कर ये पीना चाहिए। ये सारे इसके प्रिकॉशंस हैं, किसके? हैजा डिजीज के। और कोई खास इसमें ज़्यादा मोस्ट बात नहीं है। ठीक है, हाँ, तो ये हमारा रोगजनक है। कौन इसका? इसका ना आपको रोगजनक ज़्यादा याद रखना है। रोगजनक, तो इसका रोगजनक है विब्रियो कॉलेरी, हैजा का। रोग का जो प्रसार है वो है जल द्वारा, कि यह जो रोग फैलता है वो जल के द्वारा फैलता है। इसके लक्षण की यदि हम बात करें तो इसके लक्षण जैसे सिर में दर्द है, बेचैनी रहती है, उल्टियाँ आती हैं, शरीर का निर्जलीकरण हो जाता है ना, कमजोरी आ जाती है, ये ऐसे सारे इसके लक्षण हैं। बचाव में अपने को वही करना है। ठीक है, हाँ, तो मतलब ये बहुत नॉर्मल है, आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है इनमें, थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहना इनको, है ना।
चलिए, इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट डिजीज है वह है टाइफाइड, जिसको हम देसी भाषा में मोती झरा बोल के चलते हैं। ठीक है भाई, टाइफाइड। तो बात करते हैं इसके रोगजनक की। तो इसका रोगजनक है साल्मोनेला टाइफी। साल्मोनेला टाइफी। रोग प्रसार की हम बात करें तो इसका रोग प्रसार होता है जल से, भोजन से और कीट से। इसके लक्षण मोस्ट हैं, तो इसके लक्षण में जैसे शरीर सुस्त रहता है, बुखार 103 डिग्री सेल्सियस से फ़ारेनहाइट करना 105 डिग्री फ़ारेनहाइट तक होता है। ठीक है, शरीर पर छोटे छोटे दाने निकल आते हैं। ठीक है, तो बचाव की यदि हम बात करें तो बचाव में वही सेम बचाव है। इसके बचाव या उपचार की हम बात करें मोती जला की, तो इसमें क्या है, एक टीएवी का क्या लगता है, टीका लगता है। किसका लगता है, टीएवी का टीका, है ना भाई, बात समझ में आ गई। तो ये है हमारी डिजीज टाइफाइड, जिसको हम मोती जला बोलते हैं ना। तो हैजे में मैंने आपको एक बात बताई थी, हैजे में आप अपना या तो ओआरएस का घोल या हैजे का टीका, इससे हम उसका बचाव और उपचार करते हैं ना हैजे में। चलिए तो देख लेते हैं इसको क्या है। टाइफाइड, इसका जो रोगजनक है वो है साल्मोनेला टाइफी। ये इंपॉर्टेंट है, पूरा की पूरा पूछा जा सकता है आपसे क्वेश्चन में ना। तो साल्मोनेला टाइफिस का रोगजनक है। इसके रोग का जो प्रसार होता है वो जल, भोजन या कीट से होता है। लक्षण की यदि हम बात करें तो शरीर हमेशा सुस्त बना रहता है, इसको बुखार रहता है 103 डिग्री से 105 डिग्री तक, और शरीर पर छोटे छोटे दाने निकल आते हैं, है ना, और पेशाब वगैरह जो है बंद हो जाता है, ऐंठन, शरीर में ऐंठन होने लगती है ना, ऐसे और इसमें लक्षण शो होते हैं। बचाव वही है उसका, अपने 1-2 पॉइंट आप लिख सकते हैं। इसके उपचार में हम किसका टीका लगाते हैं, टीएबी का टीका लगाते हैं। किसका लगाते हैं, टीएबी का। और लास्ट साल बोर्ड एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछा गया था, टीएबी का टीका किस रोग के लिए काम में लिया जाता है। ठीक है, तो आप याद रखना टाइफाइड में मोती जला में। ठीक है, चलिए अब हमारी लास्ट डिजीज है जीवाणु जनित, लास्ट डिजीज है जिसको हम बोलते हैं काली खांसी या वूपिंग कफ। काली खांसी, जिसको इंग्लिश में वूपिंग कफ के नाम से जाना जाता है ना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके रोगजनक की। तो इसका रोगजनक है वॉर्डिटेला परटूसिस। ठीक है, वॉर्डिटेला परटूसिस। रोग प्रसार खांसने से, ठीक है, खांसने से है ना होता है। लक्षण की मैं बात करूं तो देखिए लक्षण, तेज जुखाम, ये मोस्ट लक्षण है सूखी खांसी। सूखी खांसी का मतलब होता है जिसमें बहुत तेज खांसते हैं और लेकिन बलगम नहीं आता। ठीक है,
तो ये है सूखी खांसी जिसमें बलगम नहीं आता, ठीक है भाई। और इसमें क्या है, खांसते खांसते श्वास फूल जाता है, वह हुप हुप की आवाज आती है। तो बचाव में वही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उपचार में मैं आपको बता देता हूं, डीपीटी का टीका। तो मैंने डीपीटी का टीका आपको पहले भी बताया था, डिप्थीरिया, परटूसिस, टिटनेस। तो डिप्थीरिया में, टिटनेस में और परटूसिस में 3 डिजीजों का यह एक टीका लगता है, थर्ड डोज, तीसरी डोज, है ना। तो डीपीटी का टीका हमें काली खांसी को रोकने के लिए लगवाना चाहिए। तो देख लेते हैं, काली खांसी मतलब कई बार आपने सुना होगा कुकर खांसी, कुत्ते जैसी खांसी, है ना, सूखी खांसी, खांसते खांसते हालत सी खराब हो जाती है लेकिन कोई बलगम वगैरह नहीं आता, है ना। आप सभी इससे परिचित हैं। तो इसका जो रोगजनक है वो है बॉर्डीटेला परटूसिस। इसका जो प्रसार होता है वो होता है खांसने से। और लक्षण की मैं बात करूं तो तेज जुकाम हो जाता है, सूखी खांसी हो जाती है जिसके साथ बलगम नहीं आता, और खांसते खांसते श्वास फूल जाता है ना। खांसते रहते हैं, श्वास नहीं आता और हुप हुप की आवाज निकलती है शरीर से, है ना। तो उसे हम क्या बोलते हैं, वूपिंग कफ बोलते हैं। उपचार की यदि हम बात करें तो इसके लिए हमें डीपीटी का टीका लगवाना चाहिए, ठीक है भाई। तो ये आज हमारी कंप्लीट हुई है जीवाणु जनित रोग, ठीक है। तो बहुत सारे हमने जीवाणुओं से जनित डिजीज को देखा। तो आप सभी डिजीज को लिखकर उनके रोगजनक को आप सबसे पहले याद करना, ठीक है, रोगजनक को, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बाकी कल हम बात करते हैं विषाणु जनित डिजीज की, और इवनिंग को सिलेबस की वीडियो आएगी, उसको देखना आप नहीं भूलना, ठीक है। सारी चीज़ मैं बिल्कुल अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करूँगा। 10, 15, 20 मिनट की एक वीडियो होगी जिसमें हम केवल सिलेबस के बारे में चर्चा करेंगे कि किस चैप्टर से कौन सा हटा है, क्या नहीं हटा है ना, ये सारी बातें करेंगे, ठीक है।